गुड इवनिंग दोस्तों। आज के ब्लॉग की शुरुआत करते हैं हम रात से। तो आप सोच रहे होंगे कि ऐसी काली अंधेरी सी रोड पर अभी मैं कहाँ जा रहा हूँ। मैं जा रहा हूँ एक कैंपिंग साइट पर। बेसिकली वो कैंपिंग साइट नहीं है, एक अच्छी सी हमने जगह चुनी हुई है, वहाँ पर मैं जा रहा हूँ। आज हम वहाँ पर कैंपिंग करें। जो मेरे साथ होने वाले जो इस कैंपिंग में दोस्त हैं वो आगे जा चुके हैं, मैं उनको मिलूँगा रास्ते में। जय शंकर। ये देखो इधर लकड़ियाँ इकट्ठी करते हुए कैंपिंग के लिए, बोन फायर के लिए रात को। अनिल भाई के साथ लकड़ियाँ इकट्ठे कर रहे हैं, तो उसके बाद अपनी कैंपिंग साइट पर जाएंगे। तो वो अभी पहुंच चुके हैं, फिर खाना खोना खाएंगे, जो कुछ भी होगा वो सब ये अनिल भाई हैं। वीडियो में। ये हमारे सूरज जी जो आज तक आपने दिन में देखा जो होगा, यहाँ पे आपको रात को भी मिलेगा देखने को। कैसा चमक रहा है। तो फाइनली पहुंच गए हैं कैंपिंग साइट पे। दिखाओ। तो अभी आंवले के फल को मांगा जा रहा है। मानना ये होता है कि फलों को रात को मांग के खाना चाहिए। जय शंकर महादेव की। तो चलिए आंवला खा लिया है, अब यहाँ से करते हैं अब अपने ब्लॉग की शुरुआत। टेंट लगा देते हैं, तो भी फिर उसके बाद मिलते हैं। अच्छा ऑन है रखिदा। ये निचले वाले तो नहीं निकलते। नहीं ये ठीक है, बस यहीं आना है। ये वाली आनी बोला रुको। पाला पे गया भाई, पैर पूर जमी। हाँ ये लगाए हैं बराबर। ये लो। तो ये हमारा टेंट बन के हो चुका है फाइनली तैयार, जैसे कि आप देख रहे होंगे। यहाँ से आपको थोड़ा सा दिखा देते हैं चारों तरफ का, बस इतना काफ़ी है आपके लिए। अभी थोड़ी सी लाइट कम है हमारे पास, जो हमारे और भाई लोग हैं वो भी थोड़ा सा कपड़े कुपड़े लाने गए हैं, तो खाना हमारा घर से बन के आएगा। तो आपको कैंपिंग साइट बता दूं, हम यहाँ से मंडी से 10 किलोमीटर दूर टांडू नाम की एक जगह पर आए हैं अनिल भाई के घर में। उनके इस बगीचे में एक अच्छी सी हमें साइट मिली, अभी आपको दिखा नहीं सकते, आपको सुबह सब कुछ देखने के लिए मिलेगा। तो वहाँ पर हमने ये टेंट लगा दिया है, तो अंदर से आपको थोड़ा सा दिखा देते हैं इसका। तो ये हमने कपड़े थोड़े से रख दिए हैं, अब इनको थोड़ा सा सेट करेंगे और उसके बाद अपना कैंपिंग करेंगे यहाँ पर शुरू। तो अब थोड़ा सा बिस्तर की सेटिंग कर रहे हैं यहाँ पर अनिल भाई। अच्छे से मेंटेनेंस हो गया, अच्छे से बंदोबस्त हो गया, नीचे के लिए अच्छे मैट बिछा दिए। तो अब हो गया भाई, ओके। हाँ ओके। अब नेक्स्ट क्या रहेगा हमारा काम? अब नेक्स्ट आग का देखते हैं, बाहर बंदे लगे हुए हैं। अच्छा, बोन फायर जलाएंगे, फिर उसके बाद डिनर का होगा। डिनर का तो प्रोग्राम चलिए करते हैं। ले चलते हैं आपको बाहर की साइड। अब आग जलाने की करते हैं कोशिश। जय हो अग्नि देवता की। जय अग्निदेव, जय शंकर महादेव। तो आग अच्छे से जल चुकी है। नेक्स्ट क्या होगा हमारा भाई? डिनर। डिनर की तैयारी करते हैं तैयारी धीरे करते धीरे। हैं, हाँ। चलो आग हमारी जल चुकी है, सामान अब ले आओ धीरे इधर धीरे सारा। करते हैं डिनर की तैयारी। अब नीचे से सामान लेते हैं और यहाँ पर चारों तरफ। चलिए डिनर की करते हैं शुरुआत, और डिनर करने से पहले थोड़ी सी होगी अग्नि पूजा। तो यहाँ पर मीठा प्रसाद चढ़ाते हैं अग्नि के लिए, फिर उसके बाद करते हैं अपना डिनर स्टार्ट। शमी भाई फीलिंग? हम तो पुराने बंदे हैं। हाँ, आपको जो नए नए बंदे हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनको पूछते हैं। बुखाओ बुखाओ। चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। जय शंकर। उसके बाद अग्नि चढ़ाए देव देव क्या चढ़ानी यहाँ लगाई। उनका होता है गणपति जी का, तो उनको अग्नि के माध्यम से जय हो। प्रसाद के तौर पे जय शंकर। जय शंकर की, जय शंकर की, जय शंकर की। प्रसाद हमें मिल चुका है, अब प्रसाद लेते हैं और डिनर करते हैं शुरू। चलो बैठो। बहुत ही टेस्टी है, और थोड़ा मतलब
गरम भी रहना है ना बढ़िया। पनीर दे दो पहले इनको। तो जैसा कि अभी आप सब देख रहे हैं हमारा डिनर हो चुका है शुरू, सबको बांट रहे हैं अच्छे ढंग से। खाना बताइए भाई, खाना खाना कैसा लगा? बहुत ही अच्छा है। चलो प्याज चाहिए। तो प्याज टमाटर की कटिंग चली हुई है। नींबू भी लाए भाई? हाँ है। अच्छा नींबू भी लाए, फैसिलिटी पूरी रखी हुई है। नींबू मिर्च हुआ भाई। बाबा बाबा जहाँ रहते हैं फैसिलिटी है फुल ऑन होती है बाबा की चेलों के यस पास। यस यस। तो दोस्तों जैसा कि अभी आप देख रहे हैं सब लोग सो चुके हैं, हमारा डिनर हो चुका है। उसके बाद हम सारे टेंट के अंदर हो चुके हैं, एडजस्टमेंट सेटिंग सब की हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं सब अपनी अपनी हिसाब से सोए हुए हैं, कुछ एक लोगों को नींद आ चुकी है। तो चलते हैं, सो जाते हैं, मिलते हैं आपको सुबह। गुड नाइट, बाय बाय। गुड मॉर्निंग। तो सुबह हो चुकी है, सारे बंदे अभी सोए हुए हैं, कुछ लेटे हुए हैं। तो उठने की तैयारी, अभी 7:30 हो चुके हैं। तो रात को नींद काफ़ी अच्छी आई थी। तो भाई उठ गए भाई, उठ गए। चलिए उठिए, उठ। अरे अच्छा ना फोटो बड़ा सही। गुड मॉर्निंग। हेलो शम भाई, गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। आ गए हैं आप, उठ चुके हैं। हाँ जी, हाँ जी। बहुत तो आप अपना थोड़ा एक्सपीरियंस बताइए कैसा रहा? का एक्सपीरियंस भी यहाँ की प्लेस की तरह बिल्कुल अलग ही था, बिल्कुल डिफरेंट था। पहले हम बहुत कम हुआ करते थे, इस बार हम बहुत ज्यादा बंदे थे और बहुत अच्छा एंजॉय और अधिक एंजॉय हुआ। भोलेनाथ की कृपा से हमारा टेंट आज भोलेनाथ से बहुत 6 बंदे आज हमारे फर्स्ट टाइम इस कैंपिंग में हुए हैं। जैसे सूरज भाई भी आ गए हैं। यार मैंने एक्सपीरियंस लिया तो बहुत अच्छा लगा हमें। कैंपिंग का एक्सपीरियंस फर्स्ट भोलेनाथ टाइम। की कृपा से हमें बहुत अच्छा लगा। तो रात को बोन फायर वगैरह जलाई तो काफी मजा रहा। बहुत ही मजा आया आज। तो जैसे आपको दिखा देते हैं, ये अलग ही कोई लग रहा है। स्पेशल कैंपिंग साइट नहीं है, ये एक छोटा सा यहाँ पर एक गांव है। गांव के जो ऊपर जैसी पहाड़ी पे हमने ये टेंट लगा दिया था। तो कैंपिंग करने के लिए जुनून चाहिए आपको। किसी अच्छी जैसी डेस्टिनेशन को और कैंपिंग साइट को ढूंढने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो करेगा वो ऐसे इन खेतों में भी अच्छे से कैंपिंग करेगा। अच्छा, अपने सूरज भाई भी बाहर आ चुके हैं। सूरज भाई बताइए आप भी अपना थोड़ा सा। भाई कल बहुत एंजॉय किया। अच्छा, रात को बोनफायर कैंपिंग करी हमने, हाँ जी। फिर शाम को सो गए। तो फिर आपका अंदर कोई ठंड वगैरह का तो नहीं हुआ भाई कुछ? ठंड नहीं, पसीना लगा हुआ था इतना। मतलब 6 बंदे अंदर घुसे हुए थे, छह-छह मतलब बंदे पूरा घुसे हुए थे। घर वाली एक दूसरे फीलिंग। के ऊपर घर वाली फीलिंग पूरी। रजाई गद्दे लेके हम पूरे, मतलब एकदम लोड था हमारा पूरा टेंट हाँ, अंदर से। पूरा पूरा जुगाड़ था अपने पास। तो गुड मॉर्निंग अनिल भाई, सुबह हो चुकी है। जय भोले शंकर की जय हो। ये कश्मीरी वाला भाई का। साहब जी कंबल ले लो, कश्मीर से आया हूँ। बहुत अच्छा। ही अच्छे कंबल है। अच्छा, आप एक बार यूज करके तो देखो, कश्मीर से लाए हैं हम कश्मीर वाले हैं। कंबल ही कंबल। अच्छा, हाँ जी। क्या क्या रेट लगाया आपने कमलों का? रेट तो बहुत ही अच्छा है, आप पसंद तो दाम करो क्या है? पहले। कश्मीर से लाए हैं। वो हम पसंद नहीं करते, हम पूरा मुट्ठा ही उठा लेते ले हैं लो जब तो उठाते ठेके हैं। में ही ले लो साहब जी। ठेके में लगाओ फिर। ठेके चलो तो वाले चलो, आपका ही हो गया है सब कुछ। करते नहीं, हैं कैसे हो गया? पहले प्राइस बताएंगे ना। प्राइस तो इतना है 1500 का। अच्छा, अच्छा, 1500 रुपए सिंगल रखा है। पूरा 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 का पूरा ले जाओ 5000 का साहब जी। नहीं, 5,000 का महंगा है। चलिए भी 5000 बार्गेनिंग का हो ले रही है जाओ थोड़ी सी। साहब जी। कितना दोगे? हम क्या लगाओ ढंग से, मतलब जितना कर आप जाए कितना देना चाहते हो साहब जी? बहुत दूर से आए, कश्मीर से आए हैं। हम तो 11 रुपए देते हैं, 1100 देते हैं, 2100 देते हैं। हमारे तो नहीं जो आंकड़ा साहब जी, रहता ये है ना। बात नहीं बनेगी साहब जी। चलते हैं फिर। अब देख लो भाई, देख लो, दे दो इनको, इन्होंने भी लेने हैं। आपका भी बोझ घट जाएगा। हाँ, वो नहीं साहब जी, इतने कम में कहाँ। आप बताओ कितना दोगे? चलिए यार, हाफ में कर दो भाई, 2500 ठीक है। बंदे ने भी कमाना है, इतने दूर से आया ना। 2500 में ले लो। चलो, जय शंकर की जय शंकर। दे दो। जय हो। बन गई बंदे की दिहाड़ी। जी भाई, हो गया आपका सौदा अच्छे से? हाँ जी हो गया। तो चलिए अब अपना टेंट खोलते हैं और अपने काम पे डट जाते हैं। आओ।
जाओ जाओ तीनों जाओ। तो चलिए कश्मीरी भाई, ले चलो अपना गट्ठा घर तक, छोड़ आओ इसको। ये वाला हाँ ये वाला। तो चलते हैं, अब सारा सामान हमारा पैक हो चुका है यहाँ पर। जैसे कि आप देख सकते हैं, टेंट हमारा यहाँ पर, मैट हमारे यहाँ पर, आधे सामान हमने आगे भेज दिए हैं। तो ये वाली जगह थी जहाँ पर हमने पूरा टेंट लगाया हुआ था रात को। तो चलते हैं, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। भाई किसी को कुछ कहना तो नहीं है वीडियो के रिगार्डिंग? कुछ कहना तो नहीं है? बाय। ठीक है। बहुत ही अद्भुत एक्सपीरियंस रहा आज रात का हमारा, और अनंत सानिध्य में हम कुदरत के रहे। इसी के साथ हम अब नेक्स्ट गंतव्य की ओर चलते हैं, और वीडियो को यहीं पर क्लोज करते हैं, और बहुत ही जल्द हम एक और नेक्स्ट ट्रिप बनाने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक करना और शेयर जरूर करना, और चैनल को सब्सक्राइब करना। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर। जय शंकर भोले शंकर की।